दोस्तों अगर आपको अपनी टाइपिंग स्किल बढ़ानी है तो कुछ टिप्स हैं, इन्हें फॉलो करना पड़ेगा। पहले आपको स्लो टाइपिंग करनी पड़ेगी। अब आप सोच रहे होंगे ये ऐसा क्यों बोल रहा है। मैं आपको बता दूं, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि प्रॉपर पहले आपको हैंड पोजीशन को समझना पड़ेगा कीबोर्ड के साथ। नंबर 6, प्रॉपर हैंड पोजीशन के साथ टाइपिंग प्रैक्टिस करें। अपने हैंड पोजीशन को कुछ इस तरह पोजीशन में रखकर टाइप करें। नंबर 5, स्क्रीन पर फोकस करें, हैंड पर नहीं। और इन सब के लिए आपकी जो हैंड की पोजीशन है वो एकदम राइट होनी चाहिए। नंबर 4, अपने हैंड को कंफर्टेबल पोजीशन में रखें ताकि आप बिल्कुल फ्री होकर टाइप कर सकें। नंबर 3, बेसिक ट्रिक, एक्यूरेसी को इंपॉर्टेंस दीजिए। टाइपिंग